नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल टेक्नो किंग आसू में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं OnePlus Nord C 5G के बारे में। और दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कि आप किस तरीके से अपने फ़ोन में जो डिलेशन साउंड होता है उसे ऑन कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर क्लिक करके उसे ऑल पर सेट कर ले, ताकि मैं कोई भी नई वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा टाइम ना लेते हुए सीधे टॉपिक पर आते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आपके फ़ोन में भी अगर आप कोई फ़ोटो को डिलीट करते हैं और उसका जो डिलीट होने का साउंड है वो नहीं आ पा रहा है, तो आपको करना क्या है, फर्स्ट एंड ऑल आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। देन आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सिंपली आपको नीचे की ओर स्क्रॉल कर देना है। अब आपको वहाँ पर पे साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन शो हो रहा होगा, सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे आप कुछ इस तरीके के पेज पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको नीचे की ओर स्क्रॉल कर देना है एंड नीचे में आपको हैप्टिक्स एंड टोन्स का एक ऑप्शन शो हो रहा होगा, सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके के पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पे आपको बहुत सारे जो साउंड टोन हैं वो दे रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर पे आपको एक जो नीचे से तीसरा ऑप्शन है डिलेशन साउंड का, वो आपको शो हो रहा होगा। सिंपली अगर आपके फ़ोन में वो इनेबल नहीं है तो उस पर क्लिक करके उसे इनेबल कर लेना है। अब आप अपने फ़ोन में कोई भी फ़ोटो को डिलीट करेंगे या किसी अदर चीज़ को भी डिलीट करेंगे तो आपके फ़ोन में भी साउंड आएगा। तो दोस्तों ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।